ये जी मंगल भावानया मंगल। मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। अभी मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना। फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे ऐसे गाली दूं, ऐसे ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखें ये बड़े भाई। रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं करने का। वीडियो को आगे देखो, डाउनलोड करने का सही तरीका आगे बताया हूँ। अच्छा ठीक है। दिल भर दीदीना भाई दीदीना। टेक्नोलॉजिया। No, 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 no. Так пацана посчитать потери. Суммы нули погибать на сцене. Снова один. गाइस ये सभी साउंड इफेक्ट फ्री है, लेकिन इसको सही से डाउनलोड करना होगा। नहीं डाउनलोड किया तो कॉपीराइट आ सकता है। चलो डाउनलोड करने का तरीका बताता हूँ। क्रोम में टैप करिए myincense.com, पहला वेबसाइट ओपन हो जाएगा, उस पर क्लिक करिए। इंडिया में जितने भी फनी साउंड ट्रेंडिंग चल रहा है ये सारा यहाँ पर मिल जाएगा। आपको सिंपल सा उस बटन पे प्रेस करना, उसको सुनना है, और उस बटन पे प्रेस करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। डाउनलोड MP3 पे क्लिक कर देना है, ये आपके ऑडियो फाइल में डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड आइकन पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। और ये राइट साइड में देख सकते हैं, आप जिस भी कैटेगरी का फनी साउंड डाउनलोड करना चाहते हो उस कैटेगरी को सिलेक्ट करिए, सिंपल सा उस बटन पे प्रेस करके सुनिए और उसे डाउनलोड कर लीजिए। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।